Hello, I'm Dr. Saman Siddiqui, Assistant Professor Zoology from Roongta College of Science and Technology. In today's session, we'll discuss on the topic pisciculture. So what is pisciculture? Pisciculture is also known as fish farming. The breeding, rearing and transplantation of fish by artificial means is called pisciculture. And in other word, we can say fish farming. Actually, it is the principal form of aquaculture. So, what is aquaculture? Jis culture mein frog culture, prawn culture, fish culture sab ek saath kiya jata hai. This is called aquaculture. Pisciculture is a technique used to raise fish commercially in freshwater tanks, paddy fields, and artificial tanks and reservoirs. Aims of pisciculture. The main aim of the fish culture or pisciculture on commercial basis is to get high end profitable fish yields, to promote culture fisheries in state or country by utilizing all the available resources to boost fish production, to produce quality trout seed for rearing. So what is here, what is seed? Actually it is eggs of fish. To propagate fish culture in private sector, to provide better facilities to the fishermen, to provide good qualities of edible fishes jispe bahut zyada flesh ho. Characteristics of cultivable fishes. Actually criteria must be considered before choosing a fish for farming. The reasons are, first is rate of growth. Fish that grow to a bigger size in shorter period and appropriate for culture, like carp and major carp and minor carp both. Adaptation to climate. So the cultured species of fish must be capable to adapt to the local climatic circumstances of the farm. Local climatic circumstances means temperature, changes of climatic condition like humidity, etc. Tolerance. The fish must have the capacity to tolerate broad fluctuation in the physiochemical conditions like salinity, oxygen temperature and so on of the water. Acceptance of artificial feed. Whenever more number of fish is to be accommodated in an inadequate space, there is the requirement for supplementary feeding on compounded diets. The fish must show ready performance for such feeds. Actually, artificial or natural feeds, dono वो फिश जो प्रेजेंट होती है ये दोनों डाइट एक्सेप्ट कर सके. रेजिस्टेंस. इट इज एनवायबल दैट द कल्चर्ड फिश इज हार्डली इनफ टू रेसिस्ट द जनरल डिजीज एंड अटैक ऑफ पैरासाइट्स. एमिबिलिटी एंड कंपैटिबिलिटी. द फिश इज प्रपोज्ड टू बी कल्चर्ड ऑल टुगेदर मी पॉलीकल्चर मस्ट बी एबल टू लीव ऑल टुगेदर विथ इंटरफेयरिंग और एग्रेसिव द अदर फिशेज. जो कि कल्चर की जाने वाली है उनका नेचर अग्रेसिव नहीं होना चाहिए, वो पॉली कल्चर मतलब मिक्स ब्रीड के साथ में रह सके. कन्वर्शन एफिशिएंसी. द स्पीशीज ऑफ फिश दैट गिव मोर एडिबल फ्लैश पर यूनिट ऑफ फूड कंज्यूम इन इज फेवर्ड. टाइप्स ऑफ पॉन्ड्स for pisciculture or for fish culture. Several kinds of ponds are required for fish culture depending upon the functions performed by each. So these are, first one is hatching pits. This is the diagram showing hapa and hatching pits both. These are small tanks that are used for hatching of fertilized eggs, only for fertilized eggs, and are provided with continuous slow flowing water for aeration only. However, small clothes tanks called
हापास मेड ऑफ कोरस क्लोथ्स और मॉस्किटो कर्टेन क्लॉथ सीम्स लाइक नेट इज ऑल्सो यूज फॉर हैचिंग एंड इज फिक्स्ड इन अ लार्जर टैंक. Spawning pond. This is the small pond in which broad fish are placed for spawning. Broad fish may also be placed in hapas for spawning. जो ये fishes होती हैं उनको some periods के लिए hapas में भी रखा जाता है. After spawning, nursery pond. These are larger ponds. For newly hatched fry, usually it is 1.5 कुछ सेंटीमीटर and is seasonal which dries up during summer. And this is the diagram showing nursery pond. Next one, rearing pond. These are larger ponds are used for rearing advanced fry till they grow into फिंगरलिंग्स. रेयरिंग पॉन्ड में जो फ्राइज होती हैं वो फिंगरलिंग में कन्वर्ट हो जाती है, मतलब कि जो छोटी छोटी एक इंच की फ्राई होती है वो एक फिंगर के बराबर हो जाती है. दे मे बी सीजनल और पेरेनल एंड हैव अ जेंटल स्लोप टू फैसिलिटेट नेटिंग ऑफ फिंगरलिंग्स. स्टॉकिंग पॉन्ड इज ऑल्सो नोन एज ग्रोइंग पॉन्ड. दिस इज अ लार्ज पेरेनल पॉन्ड्स. देखिए नर्सरी पॉन्ड्स रेयरिंग पॉन्ड्स से बड़ा होता है स्टॉकिंग पॉन्ड, मोर देन 2 meters डीप एंड इज़ यूज फॉर द ग्रोथ ऑफ फिश टू मार्केटेबल साइज. मार्केट में बेचने लायक साइज के अकॉर्डिंग द साइज ऑफ द पॉन्ड डिपेंड्स अपॉन द फिश स्पीसीज टू बी कल्चर्ड. अलग अलग फिशेज जो कि कल्चर की जाती लाइक तिलापिया रोहू कतला मृगल इन पर डिपेंड करता है कि स्टॉकिंग पॉन्ड कैसा होगा. These ponds are arranged in two or more parallel rows with 1.25 meter spacing separating them. Divide करके रखते हैं इसे. Next, factors that affect pisciculture. So, the important physical factors affecting fish cultures are first depth, shore condition, pressure and movement of water, temperature, light, turbidity, color. And another factor is that the pond should be free from overflow or flooding from rainwater. अगर temperature बहुत ज़्यादा increase हो जाएगा तो fishes मरने लग जाएंगी. Turbidity increase हो गई, pH value increase हो गई या कम हो गई तो भी fishes को harm पहुँचना शुरू हो जाएगा. और अगर overflow हुआ तो fishes जो रहेंगी वो overflow होकर दूसरी जगह चली जाएंगी. Fish culture program. No, there are some steps, few steps necessary in programming in fish culture. So, first is step 1, collection of fish seed. Collection of fish seed of those fishes which happens to breed in ponds, tanks and other confined water is very easy. From the constructed breeding pond, the collection of fish seed is even easy. Fish seed is collected in the form of egg, spawn, fry and fingerlings. Fish seed जो होता है जिसे हम बीज बोल रहे हैं वो एक्चुअल में क्या होता है वो किस फॉर्म में लिया जाता है एग स्पॉन फ्राई एंड फिंगरलिंग्स. सो वॉट इज एग्स यू नो वॉट इज एग्स एंड वॉट इज स्पॉन इज सिम्स लाइक साबुदाना एंड फ्राई 1 inch फिंगरलिंग इट कन्वर्ट्स इन टू 1 finger. एग्स आर कलेक्टेड फ्रॉम ब्रीडिंग ग्राउंड्स फ्रॉम 1 or 2 feet डीप वाटर by disturbing the bottom and scooping them with a gamcha. Okay, here gamcha is used mostly in rural areas. Fish seed are collected from shallow margins especially where there is a curve in the course of river, suitable sites for collection of spawns actually. Then net is used. Millions of developing eggs hatching and fry are collected with the help of specially designed net. The spawn collection net is purely called benchi jal or shooting net. So here the collection of fish seed book collect kaise kiya jata hai jise hum bolte hain gamcha rectangular shape ka hota hai usse kiya jata hai bottom layer mein jaake collect kiya jata hai ya net jo use kiya jata hai usse bolte hain benchi jal ya shooting net.
transfer of step 2 transfer of fish seed the fertilized eggs are transferred into hatching pits for hatching only अब फर्टिलाइज्ड एग को किसमें ट्रांसफ़र किया जाता है एक्चुअली ये सीड है ये जो फर्टिलाइज्ड एग है इसको हैचिंग पिट्स में या हैचिंग पॉन्ड में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है हैच होने के लिए इन हापास एग्स आर एरिएटेड बाय कंटिन्यूस फ्लो ऑफ वाटर करंट जो उसमें कंटिन्यू वाटर का फ्लो हो रहा है हापास इज मेड ऑफ मॉस्किटो नेट क्लॉथ विच इज़ फिक्स्ड इनटू आउटर लार्जर हापा मेड अप ऑफ कोर्स क्लॉथ ओके छोटे वाले जो होते हैं वो नेट के बने होते हैं एंड बड़ा वाला जो होता है वो क्लोथ्स का बना होता है टू टाइप्स ऑफ हापा आर डिज़ाइन फिक्स टाइप एंड फ्लोटिंग टाइप जो फिक्स टाइप होता है इफ पॉसिबल टू फिक्स द परपेंडिकुलर पोल्स ओनली देन द फिक्स टाइप ऑफ हापा मे बी यूज्ड और फॉर हैचिंग अदरवाइज फ्लोटिंग टाइप ऑफ हापा शुड बी यूज्ड मोस्ट ऑफ द टाइम फ्लोटिंग टाइप्स ऑफ हापा इज यूज फ्लोटिंग हापाज आर अरेंज इन लार्ज नंबर इन सीरीज स्टेप 3 कंट्रोल ऑफ अल्गल ब्लूम अल्गल ब्लूम्स आर कॉज्ड बाय वॉलवॉक्स अमीबा एक्चुअली इट इज माइक्रो ऑर्गेनिजम्स मैन्यूरिंग ऑफ नर्सरी पॉन्ड्स विथ महुआ ऑयल केक प्लस इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर प्लस काउ डंग समटाइम्स रिजल्ट इन द एक्सेसिव डेवलपमेंट ऑफ फाइटोप्लैंकटॉन्स बहुत ज़्यादा फाइटोप्लैंकटॉन्स भी नहीं होना चाहिए उससे बहुत ज़्यादा ग्रीनरीज बढ़ जाएगी व्हेन वाटर टर्न्स ग्रीन ड्यू टू द ब्लूम ऑफ अल्गी काउ डंग हैज़ टू बी अप्लाइड इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड स्प्रे काउ डंग को पानी में घोल करके लिक्विड स्प्रे की तरह अप्लाई किया जाता है द वाटर बिकम टर्बिड ब्राउन पेनिट्रेशन ऑफ सनलाइट इज चेक्ड एंड अल्गी डाई आउट विद इन 4 to 5 days फिर इसमें अल्गी क्या होगी 4 to 5 days के बाद में धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएगी स्टेप 4 ट्रांसफर ऑफ फ्राई टू नर्सरी पॉन्ड्स द फिश फ्राई आर कलेक्टेड एंड ट्रांसपोर्टेड टू नर्सरीज अब यहाँ क्या किया गया नर्सरी पॉन्ड में इसे ट्रांसपोर्ट कर दिया गया है इफ़ नेसेसरी वाटर इज पार्शली रिन्यूड एट इंटरवल पानी को बार बार चेंज किया जाता है या स्टार्टिंग से ही पानी चेंज कर दिया जाता है फ्राई कमिंग अप एंड गैस्पिंग इज एन इंडिकेटर ऑफ ऑक्सीजन डिफिशियंसी एंड इंडिकेट्स नीड्स ऑफ चेंजिंग द वाटर जो उसमें फ्राइज प्रेजेंट होती है छोटी छोटी वो पानी के अपर लेयर में आकर के अपना माउथ ओपन कर देती है ये इंडिकेट करता है कि यहाँ पे ऑक्सीजन की डिफिशियंसी हो रही है इट मींस पानी का चेंज करना पड़ता है डेड फ्राई हैव टू बी रिमूव्ड सून टू अवॉइड प्यूरिफिकेशन एंड बैक्टीरियल ग्रोथ डेड फ्राइज को इमिजिएटली रिमूव करना पड़ता क्यों प्यूरिफिकेशन के लिए और बैक्टीरियल ग्रोथ को रोकने के लिए द टेम्परेचर ऑफ वाटर कैन बी केप्ट डाउन बाय अ वेट क्लॉथ कवरिंग द करियर्स नर्सरी पॉन्ड्स मस्ट हैव फर्टिलाइज्ड एंड क्लीन ऑफ एक्वेटिक वीड्स पैरासाइट्स एंड प्रीडेटर्स रेडी करके रखा जाता है पहले से बिफोर द रिलीज ऑफ फ्राई फ्रॉम हैचिंग हापा टू नर्सरी पॉन्ड दे शुड बी कंडीशन फॉर न्यू एनवायरमेंट एक्चुअली ऐसी फिशेज को कल्चर किया जाता है या कल्चर करना चाहिए जो कि हर एनवायरमेंट में सर्वाइव कर सके नेक्स्ट वन स्टेप 5 रेयरिंग स्पॉन्स स्टॉक्ड इन नर्सरी पॉन्ड्स यूजुअली अटेन अ लेंथ ऑफ एन इंच इन 15 days विथ आर्टिफिशियल फीडिंग अभी जब तक इसे आर्टिफिशियल फीडिंग दी जाती है 15 days में ये 1 inch में कन्वर्ट हो जाता है देन द फ्राई आर नेटेड आउट एंड रिलीज इन रेयरिंग पॉन्ड्स विच आर टू बी प्री प्रिपेयर्ड मोर और लेस ऑन द लाइन्स ऑफ द नर्सरी पॉन्ड देन फ्राई को क्या किया जाता है रिलीज कर दिया जाता है रेयरिंग पॉन्ड में रेयरिंग पॉन्ड्स आर डीपर देन द नर्सरी पॉन्ड ऑब्वियस है नर्सरी पॉन्ड से थोड़ा मतलब डीप रहता है गहरा रहता है द मैनेजमेंट ऑफ द रेयरिंग पॉन्ड इज एम्ड एट द कल्चरिंग मैक्सिमम नंबर ऑफ इंडियन मेजर कार्प फ्राई टू फिंगरलिंक विद इन शॉर्टेस्ट पीरियड ऑफ टाइम कम से कम समय में फ्राई से फिंगरलिंक में कन्वर्ट हो जाए फ्राई मतलब बहुत छोटा होता है फिंगरलिंक 1 finger के बराबर फ्राई इन दीज पॉन्ड्स अटेन इन अ साइज ऑफ 7 to 12.5 centimeter इन लेंथ इन अबाउट 2 months एंड देन ट्रांसफर टू स्टॉकिंग पॉन्ड जब इनका साइज बढ़ जाता है ये ग्रो कर जाते हैं तब इन्हें स्टॉकिंग पॉन्ड में 2 महीने के बाद में स्टॉकिंग पॉन्ड में डाला जाता है या ट्रांसफर किया जाता है देन नेक्स्ट इज स्टेप सिक्स ट्रांसफर ऑफ फिंगरलिंग्स फ्रॉम रेयरिंग टू स्टॉकिंग पॉन्ड स्टॉकिंग पॉन्ड्स आर लार्जेस्ट मेजरिंग अबाउट 1 acre और मोर इन
एक्चुअली ये जो होता है नर्सरी पॉन्ड रेयरिंग पॉन्ड स्टॉकिंग पॉन्ड से सॉरी नर्सरी पॉन्ड और रेयरिंग पॉन्ड स्टॉकिंग पॉन्ड से छोटा होता है। बिफोर ट्रांसफरिंग द फिंगरलिंग्स फ्रॉम द रेयरिंग टू स्टॉकिंग पॉन्ड द लेटर शुड बी क्लीन ऑफ वीड्स एंड प्रेडेटरी फिशेस। द लाइमिंग इज ऑल्सो डन। इसमें चूना डाला जाता है जिसकी वजह से इसका पीएच का लेवल जो रहता है वो बराबर रहे। अवेलेबिलिटी ऑफ नेचुरल फूड इन द फॉर्म ऑफ प्लैंकटॉन्स इज एसरटेन्ड बाय मैन्यूरिंग द स्टॉकिंग पॉन्ड्स विथ काउडंग एंड अ मिक्सचर ऑफ इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर। यहाँ पे प्लैंकटॉन्स को प्रोड्यूस किया जाता है, प्लैंकटॉन्स बनाया जाता है कि इनका नेचुरल फूड प्रोडक्ट बनता जाए, क्योंकि ये जो फिशेज रहती हैं नेचुरल फूड पे ज़्यादा डिपेंड करती हैं। आफ्टर स्टॉकिंग द पाउडर राइस पेडी दीज ऑल आर आर्टिफिशियल फूड, ऑयल केक्स ऑफ कोकोनट मास्टर्ड ग्राउंड नट एंड समथिंग एक्स्ट्रा आर कॉमनली यूज फॉर आर्टिफिशियल फूड फॉर ग्रोथ ऑफ फिंगरलिंग्स। अब ये क्या होगा, फिंगरलिंग के ग्रोथ के लिए पहले उन्हें क्या जाता है, नेचुरल फूड प्रोवाइड किया जाता है जो कि फाइटोप्लैंकटॉन्स है, प्लैंकटॉन्स वगैरह हैं जो कि हम ही ग्रो कराएंगे पॉन्ड में। देन नेक्स्ट क्या किया जाता है, इसको आर्टिफिशियल फूड दिया जाता है। लास्ट वन इज स्टेप 7 इज हार्वेस्टिंग। हार्वेस्टिंग इज डन टू कैप्चर द फिशेज फ्रॉम द स्टॉकिंग पॉन्ड्स। अब क्या किया गया, स्टॉकिंग पॉन्ड से फिशेज को कैप्चर किया गया। वेल ग्रोन फिशेज आर टेकन आउट फॉर मार्केटिंग एंड स्मॉलर वंस आर रिलीज अगेन इन टू द स्टॉकिंग पॉन्ड। जो बड़ी मछलियाँ रहती हैं, जो बड़ी फिशेज रहती हैं, उन्हें मार्केट में बेचने के लिए निकाल लिया जाता है, और जो छोटी फिशेज रहती है उसे स्टॉकिंग पॉन्ड में छोड़ दिया जाता है फॉर अटेनिंग देयर फुल ग्रोथ। हार्वेस्टिंग मे बी डन बाय ग्रेजुअली ड्रेनिंग द वाटर ऑफ स्टॉकिंग पॉन्ड और बाय नेटिंग। हार्वेस्टिंग या तो पानी को कम करके निकाल दिया जाता, मछलियों को निकाला जाता है, या फिर नेट जाल डाल करके, डिपेंडिंग अपॉन द मार्केटेबिलिटी। इम्पॉर्टेंस ऑफ पिसीकल्चर। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट एज इट यूटिलाइजेज द पैडी फील्ड फॉर ग्रोइंग फिश। कमर्शली इट हैज़ इट्स ओन सिग्निफिकेंस एंड सेलेक्टेड वराइटी ऑफ फिश विल गिव गुड यील्ड। इसीलिए फिश वो फिश कल्चर की जानी चाहिए जिसका कमर्शली इम्पॉर्टेंस ज़्यादा हो, या जो फिश हर कंडीशन में सर्वाइव कर सके। इट प्रोवाइड अस विद फूड एज डिमांड फॉर फिश प्रोडक्शन इन द वर्ल्ड इज रेजिंग स्टेडली। आर्टिफिशियल फीड इंक्रीजेज इट्स प्रोडक्शन रेट। इट जनरेट्स एम्प्लॉयमेंट फॉर सर्टेन पीपल स्पेशली इन रूरल एरियाज। आजकल गाँव में ये कल्चर किया जा रहा है, पिसी कल्चर। थैंक यू। ऑल द पिक्चर्स ऑफ दिस वीडियो इज टेकन फ्रॉम google.com फॉर रेफरेंस ओनली एंड दिस टॉपिक is of BSc second year paper 2 unit 5. Thank you.